दोस्तों, यदि आप किसी महिला को किस करके गले लगाते हैं और प्यार करते हैं तो उसकी खुशी एक आत्मविश्वास पैदा करती है तथा आपका प्रेम गहराई तक पहुंच जाता है। दोस्तों, यदि आपकी सेक्स में रुचि कम हो गई है तो मूवी देखें, एक्सरसाइज करें और व्यायाम करें, सेक्स स्टोरीज पढ़ें। इससे धीरे धीरे आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, जिससे एक बार फिर जीवन में खुशियां आ जाएंगी। दोस्त को साइकोलॉजी के अनुसार जब महिलाओं में संबंध बनाने की इच्छा होती है तो वह हंसी मजाक, रोमांटिक बातें तथा गलत इशारे करने लगती है, जिससे वह पसंद करती है। उसके पास जाकर खुलकर यह सब बातें करती हैं। दोस्तों, जो औरतें गैर पुरुष के साथ संबंध बनाने में ज्यादा दिलचस्पी रखती है, वह औरतें जो अपने पति से पूर्णतः से संतुष्ट नहीं होती है, वह सब कुछ चाहती हैं जो नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से वह ऐसा काम करती हैं जिससे उनका पीछे का हिस्सा बहुत बड़ा हो जाता है। दोस्तों, साइकोलॉजी के अनुसार जो औरतें घर में अकेली रहती हैं, वह कम से कम 10 से 12 बार सेक्स के विषय में सोचती है और अपने बूब्स को बार बार छूकर महसूस करती हैं। दोस्तों, जो स्त्रियां उसके ऊपर बैठकर संभोग करती हैं, उनको पूरा आनंद प्राप्त होता है और यह आनंद उनके लिए महत्वपूर्ण होता है। ऐसा करने से उनकी योनि मजबूत और ताकतवर हो जाती है, जिससे आगे चलकर संतान होने में कोई तकलीफ नहीं होती है और साथ ही साथ पूरी तरह से उत्तेजित होकर संभोग करती हैं, चरम सीमा तक पहुंचकर भरपूर आनंद लेती है। दोस्तों, साइकोलॉजी के अनुसार याद अच्छी कमाई नहीं करते हैं तो आपकी इज्जत कहीं नहीं है, ना कोई रिश्तेदार आपका होगा, ना भाई बंधु होंगे, यहाँ तक कि आपके माता पिता भी तुम्हारा साथ छोड़ देंगे। इसलिए अपने लक्ष्य पर ध्यान दो और आगे बढ़ो। दोस्तों, से करो जी के अनुसार एक स्त्री अपने सारे कपड़े उतार कर तभी संभोग करवाती है जब उसके मनपसंद व्यक्ति के साथ संभोग करने को मिलता है, अन्यथा वह किसी के सामने ऐसे अपने सारे कपड़े नहीं निकालती है। साइकोलॉजी के अनुसार जो महिलाएं अपनी नाभि को ढककर नहीं रखती हैं, वह महिलाएं ज्यादा कामुक और संभोग में इंटरेस्टेड होती हैं, हमेशा हैंडसम और स्मार्ट पुरुषों को ढूंढती रहती हैं। महिलाओं के बाजुओं पर ज्यादा बाल ही उसे ज्योतिष शास्त्र में अच्छा माना गया है। ऐसी महिलाएं खास किस्मत वाली होती हैं। इनके पास हमेशा खूब पैसा रहता है। साइकोलॉजी के अनुसार इसको बार बार संभोग करने के बाद स्खलित होने के लिए पिछली बार की अपेक्षा ज्यादा समय लगता है, क्योंकि कई बार स्खलित हो चुका होता है।